हेलो गाइस। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मरमर्स के बारे में। अब आपको मैं पहले ही बता देता हूँ कि ये कोई डिटेल्ड वीडियो नहीं है। इसको बस आप एज ए निमोनिक ले सकते हो कि जिससे आपको एमसीक्यू सॉल्व करने में हेल्प हो सके, आपको पता लग सके कि कौन सा मरमर हमारा किस कैटेगरी के अंदर फॉल करेगा, कि कौन सा सिस्टोलिक मरमर है, कौन सा डायस्टोलिक है, या फिर कौन सा हमारा कॉन्टिन्यूस मरमर है। तो चलो अब इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। अब हमारे जो मरमर्स होते हैं 3 तरह के होते हैं: सिस्टोलिक मरमर, डायस्टोलिक मरमर और कॉन्टिन्यूस मरमर। अब पहले हम बात करेंगे सिस्टोलिक मरमर के बारे में। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, ऐसे लिख लेना पेज के ऊपर टी पैम, TPA और M, टी पैम। सिस्टोलिक के नीचे भी और डायस्टोलिक के नीचे भी। तो पहले आपको ऐसे टी पैम लिख लेना है। और उसके बाद जो सिस्टोलिक मरमर है उसके लिए आपको क्या करना है कि सिस्टोलिक मरमर में आपको S सेंटर में लगाना है और R आपको साइड में लगाना है, ठीक है। और डायस्टोलिक मरमर के लिए आपको क्या करना है कि इसमें आपको R सेंटर में लगाना है, S साइड में लगाना है। आपको मैं फिर से बता देता हूँ कि जो सिस्टोलिक मरमर है वहाँ पे S सेंटर में, R साइड में लगाना है, और डायस्टोलिक में R आपको सेंटर में लगाना है और S आपको साइड में लगाना है। और ये आपके सारे कॉजेज हो चुके हैं कि कौन सा मरमर किस वजह से होता है। तो सिस्टोलिक मरमर किसकी वजह से होता है? TR मतलब ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अपना दूसरा क्या बन गया? पल्मोनरी स्टेनोसिस, ऑर्टिक स्टेनोसिस और मिट्रल रिगर्जिटेशन। ऐसे डायस्टोलिक मरमर किसकी वजह से होता है? ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, ऑर्टिक रिगर्जिटेशन और मिट्रल स्टेनोसिस। ये हमारे कॉजेज हो गए सिस्टोलिक मरमर और डायस्टोलिक मरमर के। अब हमारे जो कॉन्टिन्यूस मरमर्स होते हैं, ये जो कॉन्टिन्यूस मरमर्स हमारे होते हैं वेस्कुलर पैथोलॉजी की वजह से, तो इनको तो याद करना सबसे ज़्यादा ईजी है, क्योंकि बिल्कुल ये लगा वेस्कुलर पैथोलॉजी की वजह से, कि जैसे हमारा हो गया PDA, पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसिस, या फिर हमारा AV फिस्टुला, यह हो गया कोआक्टेशन ऑफ ओटा। तो ये तो आप इजीली इसको याद कर सकते हो कि जो कॉन्टिन्यूस मरमर्स हैं वो किसकी वजह से होते हैं? वेस्कुलर पैथोलॉजी की वजह से होते हैं। या फिर हमारा हो गया वीनस हम्प। अब ये जो डायस्टोलिक जो मरमर है, इसके अंदर जो AR है, ऑर्टिक रिगर्जिटेशन, इसकी वजह से जो मरमर होता है ना, उसका जो नाम होता है ऑस्टिन फ्लिंट मरमर। और जो पल्मोनरी रिगर्जिटेशन की वजह से जो मरमर हो रहा है डायस्टोलिक मरमर, उसका जो नाम होता है ग्राम स्टील मरमर। आपको एक बार इतना मैं फिर से बता देता हूँ कि जो सिस्टोलिक मरमर है उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, टी पैम लिखना है, ठीक है। सिस्टोलिक का आपने S लेना है, S को हमने सेंटर में लगा देना है, और R को हमने साइड में लगा देना है। तो वो हमारे सिस्टोलिक के कॉजेज हो गए। डायस्टोलिक के अंदर आपको क्या करना है कि S आपको साइड में लगाना है और R आपको सेंटर में लगाना है। अब हम डायस्टोलिक मरमर्स को थोड़ा डिटेल्ड वे में कर लेते हैं कि डायस्टोलिक मरमर हमारे 3 तरह के होते हैं: अर्ली डायस्टोलिक मरमर, मिड डायस्टोलिक मरमर और लेट डायस्टोलिक मरमर। अब इसको आप निमोनिक कैसे याद कर सकते हो? अर्ली डायस्टोलिक मरमर का निमोनिक है गैप। ये हमने ऊपर पढ़ा था। G फॉर ग्राम स्टील मरमर, A फॉर ऑर्टिक रिगर्जिटेशन, और P फॉर पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, माइल्ड। अब जो मिड डायस्टोलिक मरमर होते हैं इसका निमोनिक है मैक, M फॉर मिड एंड M फॉर मैक। तो MC तो हमारा हो गया मिट्रल स्टीनोसिस, AC हो गया ऑस्टिन फ्लिंट मरमर, और CC हो गया कैरीकूम मरमर। और ये जो कैरीकूम जो मरमर होता है ना, ये हमें दिखाई देता है RSD के अंदर, रूमेटिक हार्ट डिजीज। अब लास्ट हमारा बचता है लेट डायस्टोलिक मरमर। अभी जो लेट डायस्टोलिक मरमर है ना, ये भी हमें RSD के अंदर देखने को मिलता है। जो हमारा जो कैरीकूम मरमर है, इसके अंदर हमें लेट डायस्टोलिक मरमर भी हमें देखने को मिल सकता है।
अब हम बात करेंगे सिस्टोलिक मरमर की। अब सिस्टोलिक में मरमर भी हमारे 3 तरह के होते हैं, इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, पैन सिस्टोलिक मरमर और लेट सिस्टोलिक मरमर। अब जैसे हम IPL पढ़ते हैं, इंडियन प्रीमियर लीग, इसको भी आप ऐसे याद कर सकते हो, EPL इंग्लैंड प्रीमियर लीग। E फॉर इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, P फॉर पैन सिस्टोलिक मरमर और L फॉर लेट सिस्टोलिक मरमर। अब हम कॉजेज़ की बात करेंगे, ये कौन सा, ये वाले जो मरमर है किस वजह से होते हैं। अब जो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर होता है उसके मेनली हमारे 2 कॉजेज़ होते हैं। एक तो हो गया HOCM, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। दूसरा हमारा हो गया AS, एओर्टिक स्टेनोसिस। अब ये दोनों ही हमारे किसकी वजह से है, मतलब इन दोनों के अंदर ही हमारी इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है। तो इन दोनों के अंदर फ़र्क क्या है। अब जो हमारा एओर्टिक स्टेनोसिस वाला जो मरमर है, जिसके अंदर जो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है, ये हमें सुनाई देती है एओर्टिक एरिया में। और जो HOCM के अंदर हमें जो मरमर है, ये हमें सुनाई देते हैं अब्स एरिया में। अब इनके अंदर जो मेजर, जो सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है वो आता है कि जो एओर्टिक सिस्टोलिक वाला जो मरमर है, एओर्टिक स्टेनोसिस वाला जो मरमर है, वो हमारा वेल्सेल्वा मैनोवर में हमारा कम हो जाएगा, डिक्रीज ऑन वेल्सेल्वा और स्टैंडिंग। और ये जो HOCM वाला जो मरमर है, ये हमारा बढ़ जाता है, इंक्रीज ऑन वेल्सेल्वा मैनोवर। अभी जो दोनों ही जो मरमर है ना, HOCM वाला और एओर्टिक स्टेनोसिस वाला, इनको हम डायमंड शेप मरमर भी बोलते हैं, क्रिसेंटो और डिक्रिसेंटो मरमर भी बोलते हैं, क्योंकि इनकी इंटेंसिटी क्या होती है, एकदम से पहले बढ़ेगी, फिर इनकी इंटेंसिटी हमारी कम होएगी। जैसे ये सिस्टोलिक मरमर है S1 S2 के बीच में, तो एकदम से इंटेंसिटी हमारी बढ़ रही है, फिर कम हो रही है, तो ये डायमंड शेप मरमर होते हैं। अब पैन सिस्टोलिक मरमर आपको कैसे याद रखना है। अब हमने ऊपर पढ़ा था ना कि पहले हमने TPAM लिखना है, और जो सिस्टोलिक मरमर है उसके अंदर हमने S सेंटर में लगाना है और R हमने साइड में लगाना है। अब पैन सिस्टोलिक मरमर के लिए आपको कैसे याद करना है कि हमारा जो पहला और जो आखिरी है, पहले से लेकर आखिर तक, जो पहला और जो लास्ट वाला है, उसके अंदर हमें पैन सिस्टोलिक मरमर देखने को मिलेगा। तो ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन हो गया, और जो MR मिट्रल रीगर्जिटेशन हो गया, उसके अंदर हमें पैन सिस्टोलिक मरमर हमें देखने को मिलता है। तीसरा हमारा हो गया VSD, कि जो VSD होता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, उसके अंदर भी हमें पैन सिस्टोलिक मरमर देखने को मिलता है। अब लास्ट हमारा बच गया लेट सिस्टोलिक मरमर। इसके अंदर आपको बस एक ही पॉइंट याद रखना है कि जो लेट सिस्टोलिक मरमर है वो हमें MVP के अंदर देखने को मिलता है, मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स।